भारत में एक अजीब व गरीब वाक्य पेश आया है बिहार में सत्रह साल बाद कत्ल होने वाला शख्स झांसी में जिंदा मिल गया जबकि इसके कत्ल के इल्जाम में इसके चचा और तीन भाइयों ने जेल की सजा काटी जेल काटने वाले चचा का इंतकाल हो गया है जबकि तीन भाई जमानत पर हैं। यह सूरतहाल इस वक्त सामने आई जब झांसी में पुलिस को एक शख्स मिला जो बिहार पुलिस के रिकार्ड में मुर्दा रजिस्टर्ड था छह जनवरी को झांसी पुलिस की पेट्रोलिंग के दौरान मजकूरा बाला शख्स से मतभेड़ हुई जब इससे पूछ गुछ की तो इसने बताया कि वो एक गांव में छः माह से रह रहा है इसे पचास साल नाथवनी पाल के नाम से शनाख्त किया गया जो कि भारतीय रियासत बिहार के डोड़ा के इलाक़े का रिहायशी था मज़ीद तफ़्तीश से पता चला कि तन्हा रहने वाला ये शख़्स हाल ही में झांसी वापस आया है इसका कहना था कि इसके वालदेन बचपन में चल बसे थे जबकि इसकी बीवी काफ़ी अरसे कबल छोड़कर जा चुकी और आखिरी बार वो सोलह बरस कबल बिहार में अपने घर गया था मज़ीद पता चला कि दो हज़ार नौ से क़बल वो अपने घर से गायब हुआ जिस पर उसके मामू ने इसके चचा और चार भाइयों के खिलाफ केस रजिस्टर कराया और कहा कि इन अफ़राद ने इसकी ज़मीन पर कब्ज़े के बाद इसे कत्ल कर दिया इसका कहना था कि इसका छोटा भाई जो पुलिस में था इसे डी आई जी की सिफारिश पर छोड़ दिया गया इसके चचा के एक बेटे ने बताया कि इसके वालिद और दो भाइयों ने आठ माह जेल में गुजारे और इस वक्त वो ज़मानत पर है जब इसे पता कि नाथवनी पाल जिंदा है तो उसने कहा कि बिलाखर हम इस कत्ल केस से बुरी अल्जिम्ना हो गए जो अब तक अदालत में है